الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر إلا شيئًا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وأنا على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگوں اور دوستوں, گزشتہ جمعہ بھی میں نے اسی آیت کو آپ حضرات کے سامنے تلاوت کیا تھا, اور مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ بہت ہی زیادہ گنہگار ہیں, بہت ہی زیادہ خطاکار ہیں, بہت ہی زیادہ سیاہکار ہیں, اور بہت ہی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان ہے. اتنی نافرمانی کے باوجود, اتنے گناہوں میں رچے پچے رہنے کے باوجود, اس گناہوں کی سزا سے بچنے کے کیا کیا راستے ہیں, اس راستے کی طرف ہم دھیان نہیں لے جاتے اور اس گناہوں سے بچنے کا اور حفاظت کا کوئی راستہ اختیار نہیں کرتے. حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں گناہ کرنے سے بچنے کا حکم دیا ہے, لیکن ہم اپنی نفسانیت کی وجہ سے, ہم شیطان کی بات کو مان لینے کی وجہ سے, ہم بعض مرتبہ اللہ کی نافرمانی کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کر لیتے ہیں. شیطان تو ہمارا دشمن ہے اور وہ تو یہی چاہتا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے گناہوں کی طرف سے بے پرواہ ہو جائیں, کوئی توبہ نہ کریں, گناہ کی معافی نہ مانگیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہوں کی جو سزا مقرر کر رکھی ہے وہ ساری کی ساری سزا ہمیں حاصل ہو. اس وجہ سے ہمیں بہت زیادہ کوشش کرنی چاہیے, بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے کہ اپنے گناہوں سے ہم سچی توبہ کریں. اللہ جل جلالہ و امن والوں نے قرآن پاک میں بھی اور ابھی جو میں نے آیت تلاوت کی ہے اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر ہم لوگوں کو متوجہ کیا ہے, یا ایھا الذین آمنو, اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو, توبوا الی اللہ توبتن نصوحا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف توبہ کرو اور یہ توبہ تمہاری خالص توبہ ہونی چاہیے. اور اسی پر گزشتہ کل میں نے بتایا تھا کہ ہمیں ہر وقت ہر نماز میں جب آئیں اس وقت, اور اگر ایسا نہ ہو سکے تو کم سے کم دن میں ایک مرتبہ رات کو سونے سے پہلے, اور اگر اتنا بھی نہ ہو سکے تو کم سے کم ہفتے میں ایک مرتبہ جمعہ کے دن, یا مہینے میں ایک دن
अल्लाह जल्ला जलालहू व मन वालों से अपने तमाम गुनाहों की सच्ची तौबा करके अपने गुनाहों को माफ़ करा लेना चाहिए। शैतान इसमें क्या हमें धोखा देता है वो भी अगर मौका रहा तो किसी दिन बताऊंगा, क्योंकि वक्त बहुत मुख्तसर होता है, इस वजह से सारी बातें एक साथ बताई नहीं जा सकती। थोड़ी थोड़ी बातें हर जुमा को बताया जाता है, तो हर हम लोगों को इन बातों को सुनकर, एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल नहीं देना है, बल्कि उसके मुताबिक अमल करने की कोशिश करनी है। गुज़िश्ता जुमा मैंने बताया था कि हम लोग तौबा तो करते हैं, लेकिन किस तरीके से तौबा करते हैं। या अल्लाह तौबा, तौबा कर दिया, एक आहिस्ता से एक हाथ दाहिनी तरफ और एक हाथ बाईं तरफ मार दिया, तौबा तौबा कर दिया, और समझ लेते हैं कि हमारी तौबा हो गई। या बाज़ मरतबा सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ लेते हैं, या अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्लहु वल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, तस्बीह पढ़ लेते हैं और समझते हैं कि हमने तौबा कर ली। बुज़ुर्गों और दोस्तों, अल्लाह जल्ला जलालहू व मन वालो बहुत रहीम है, बहुत करीम है। अगर इस तरीके से एकाध मरतबा हमारा पढ़ लेना, एकाध मरतबा हमारा तौबा कर लेना, अगर उसको पसंद आ गया और पसंद आकर उसने माफ़ कर लिया, तो कोई अल्लाह तबारक व तआला को रोक नहीं सकता, हमारे तो क्या है, बेड़ा पार हो जाएगा, इस वजह से कि गुनाह माफ़ हो गए। लेकिन जो उसूल और कानून है, जो तरीका है, उस तरीके के मुताबिक हमें सच्ची तौबा करनी चाहिए, और इस सच्ची तौबा से फिर अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को माफ़ फरमाते हैं। अब ये सच्ची तौबा, हकीकी तौबा किसे कहते हैं, उसके मुतालिक मैंने बताया कि उसके लिए कुछ शर्तें हैं। सबसे पहली शर्त तो ये है, गुज़िश्ता जुमा को बताया था कि जो गुनाह में हम मुब्तला हैं उस गुनाह से निकलो। कुएं में अगर कोई मेंढक कोई मुर्गी का बच्चा गिर गया और मर गया, चूहे का बच्चा गिर गया और मर गया, तो कुआं का पानी नापाक हो गया। लेकिन उस पानी को पाक करने के लिए कुछ पानी निकालना पड़ता है। शरीयत ने मुकर्रर कर रखी है इतने डोले पानी निकालो तो वो पाक हो जाएगा, लेकिन उसके पाक होने के लिए सबसे पहले जो नापाकी उसमें पड़ी हुई है उसको निकालना ज़रूरी। अगर उस नापाकी को निकालने के बगैर पानी निकालते चले जाओ, पूरा कुआं खाली कर दो, तो भी वो पानी कुआं पाक नहीं होगा, इसलिए कि उसमें वो नापाकी पड़ी हुई है। बुज़ुर्गों और दोस्तों, इसी तरीके से तौबा के लिए जो गुनाह में हम मुब्तला हैं, झूठ बोलने में मुब्तला है, गीबत करने में मुब्तला है, पराई औरतों की तरफ देखने में हम मुब्तला है, शराब पीने में मुब्तला है, नऊज़ु बिल्लाह तआला मिन ज़ालिक, ज़िना करने की सहूलत है और ज़िना करने में मुब्तला है, और हम तौबा करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमें ये तय करना पड़ेगा कि आज तक गुनाह हो गया तो हो गया, आज से हम कभी इस गुनाह को नहीं करेंगे। तो पहले तौबा की पहली शर्त तो ये है कि जिस गुनाह में मुब्तला हो उस गुनाह से आदमी मुकम्मल तौर पर रुक जाने का इरादा करे। ये नहीं कि चलो मैं तौबा कर लेता हूँ, फिर मौका मिल गया फिर कर लूँगा, तो ऐसी तौबा अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ कबूल नहीं होती। दूसरा बताया था कि जो गुनाह तुम कर रहे हो उस गुनाह के ऊपर नदामत भी हो, शर्मिंदगी भी हो कि यार अल्लाह मुझसे गुनाह हो गया, मैं नादिम हूँ, मैं शर्मिंदा हूँ, मैंने बहुत जुल्म किया है। और फिर इसके बाद क्या है, अल्लाह तबारक व तआला से तौबा करें तो अल्लाह तबारक व तआला तौबा को कबूल फरमाते हैं। और भी शर्तें हैं जो मैंने गुज़िश्ता बताई थी, फिर इसमें बताकर देर नहीं लगाना। मुझे ये बताना है कि जब सही तरीके पर इन शर्तों को सामने रखकर
और रोने की शक्ल बनाकर अपने आप को बहुत जलील करके, अपने आप को बहुत आजीज करके अल्लाह तबारक व ताला से हम दुआ करते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला बड़े से बड़ा गुनाह माफ फरमा देते हैं। और हदीस पाक में हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ वाकयात भी बताए हैं कि आदमी जब गुनाह करने से तौबा करने का सच्चा इरादा कर लेता है, तौबा करने का पक्का अज़्मे मुसम्मम कर लेता है और तौबा करने की तैयारी कर लेता है तो अल्लाह जल्ला जलालहू व मन वालों को बहुत ही ज़्यादा मसरत होती है, अल्लाह जल्ला जलालहू व मन वालों को बहुत ज़्यादा खुशी होती है। खुशी की एक मिसाल हदीस पाक में बताई गई है, वो भी मौका रहा तो इंशाल्लाह वो भी बताऊंगा। अभी तो मैं आपके सामने एक वाकया बयान कर रहा हूँ और उस वाक्य में मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब हम इरादा कर लेते हैं कि हमें तौबा करनी है और हम सच्ची तौबा करने वाले हैं तो मैंने अभी बताया कि शैतान तो बहुत कोशिश करेगा कि ये तौबा ना करे, इसलिए कि तौबा करने के बाद तो गुनाह माफ हो जाएगा उसका। हदीस पाक में बताया गया है कि शैतान का तो काम है हमारे दिलों में वसवसे डालना और गुनाह की तरफ बढ़ाना और गुनाह की तरफ मुतवज्जे करना, और वो करता है और सारी मखलूक के साथ, तमाम इंसानों के साथ ये मामला करता है, ईमान वालों के साथ ज़्यादा करता है वो। हदीस पाक में आता है कि अराफा का दिन शैतान के लिए बहुत ज़्यादा भारी और बहुत ज़्यादा बड़ा मुश्किल दिन होता है उसके लिए। उस दिन वो अपने ऊपर बहुत ज़्यादा क्या है मिट्टी डालता है, अफसोस करता है, नदामत करता है और पता नहीं क्या क्या करता है वो। और क्यों? इस वजह से कि अरफात के मैदान में जब हाजी जाता है और वहाँ जाकर वो अल्लाह तबरक व ताला से तौबा करता है तो अल्लाह तबरक व ताला फरमाते हैं कि जा तुझे भी मैंने माफ़ कर दिया और तू जिसके लिए माफ़ी की दरख्वास्त करेगा मैंने उसको भी माफ़ कर दिया। अब ये शैतान देखता है कि मैंने सारी ज़िंदगी 50 साल 60 साल 70 साल इसके ऊपर मेहनत की और मेहनत करके जहन्नम के लिए तैयार किया, यहाँ तो अल्लाह तबरक व ताला ने सबको माफ़ कर दिया। तो अल्लाह तबरक व ताला जब कि जब हम सच्ची तौबा करते हैं और अल्लाह तबरक व ताला माफ़ कर देते हैं तो इसको बहुत ज़्यादा नदामत होती है, अफसोस होता है और समझता है कि मेरी तो सारी मेहनतें बेकार गई। लेकिन जब सच्चा इरादा कर लेता है आदमी कि अब मुझे तौबा करनी है और आज मुझे इसके ऊपर अमल करना है तो फिर मेहनत तो करेगा, वो छोड़ेगा नहीं, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उसको मेहनत में कामयाब नहीं होने देते और इसके लिए ऐसी सूरतें पैदा फरमाते हैं, ऐसी सहूलतें पैदा फरमाते हैं, ऐसे रास्ते निकाल देते हैं कि जिसकी वजह से इसको सच्ची तौबा की तौफीक हो जाती है और वो सच्ची तौबा कर लेता है। बुजुर्गों और दोस्तों, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल बयान फरमाई, हदीस की किताबों में मौजूद है। एक आदमी था जो अपने ज़माने का बहुत ही ज़्यादा ख़राब, बहुत ही ज़्यादा बदकिरदार, बहुत ही ज़्यादा बुरा अमल करने वाला जालिम, जितनी बुराइयाँ हो सकती थी सारी उसमें मौजूद थी, एक दो नहीं 99, एक दो नहीं 99 खून कर चुका था वो, लेकिन उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने सारी ज़िंदगी गुनाह में गुजारी है, मैंने सारी ज़िंदगी नाफरमानी में गुजारी है, मैंने सारी ज़िंदगी लोगों के ऊपर जुल्म करने में गुजारी है, अब मुझे तौबा कर लेनी चाहिए और मुझे अपने आप को दुरुस्त कर लेना चाहिए, गुनाहों से बचा लेना चाहिए। बुज़ुर्गों और दोस्तों, मैं भी खुद गुनहगार हूँ, मैं भी खुद खताकार हूँ, अल्लाह ताला मेरे भी गुनाह को माफ़ करे, लेकिन मैं जो इस तकरीर को आप हजरात के सामने कर रहा हूँ सिर्फ इसी वजह से कि इनमें जितने बैठे हुए हैं उसमें से किसी के दिल में आ जाए
कि मैं गुनहगार हूँ और मुझे आज से सच्ची तौबा करना है और अल्लाह तबारक व ताला उसको तौफीक दे दे और उसकी मगफिरत फरमा दे, तो उसके साथ साथ अल्लाह ताला हमारे भी मगफिरत फरमा दे। उस आदमी ने जब ये सोचा कि मुझे तौबा करनी चाहिए, तो उसने सोचा कि किसी बड़े मुत्तकी परहेजगार नेक आदमी के पास जाकर उससे मालूम करना चाहिए कि भाई मैं इतना बड़ा गुनहगार हूँ, खताकार हूँ, मैं क्या रास्ता इख्तियार करूँ, कैसा क्या करूँ, तो अल्लाह ताला मेरी मगफिरत फरमा दे, मुझे तौबा कर, मेरी तौबा कबूल कर ले। उसके दिल में ख्याल आया कि फलानी जगह पर एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, बहुत अल्लाह वाले हैं, बहुत नेक हैं, लोग उनसे बहुत फ़ायदा हासिल करते हैं, चलो मैं उसके पास जाकर पूछता हूँ कि मुझे मेरे लिए तौबा का रास्ता कौन सा है, या मैं क्या करूँ तो मेरे लिए तौबा अल्लाह तबारक व ताला कबूल कर ले और मेरे सारे गुनाह को माफ़ कर दे। बुजुर्ग और दोस्तों, वो आदमी उसके पास गया। आप हजरात जानते हैं कि सारे बुजुर्ग भी नेक हैं, लेकिन हर एक का मिजाज अलग अलग हुआ करता है। इस बुजुर्ग के पास वो गया तो उस बुजुर्ग ने उसको कबूल करने के बजाय उसको रद्द कर लिया, नफरत की, और नफरत करने के कारण अरे अरे तू दूर हो जा, दूर हो जा, दूर हो जा, तू तो इतना बड़ा गुनहगार है, पता नहीं कब अल्लाह तबरक व ताला की गिरफ्त पर आ जाए, और अभी अगर कहीं अल्लाह तबरक व ताला की तरफ से गिरफ्त आ गई तो तू भी हलाक होगा और मुझे भी हलाक करेगा, इसकी वजह से निकल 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 निकल, तेरे लिए तौबा का कोई रास्ता नहीं। बुजुर्ग और दोस्तों, इस वाक्य के साथ साथ खुद हमें भी देखो, क्या हम भी कभी ऐसा करते हैं कि नहीं? बारहा ऐसा हुआ होता है, हम किसी पर गुस्से हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, तो कह देते हैं अरे अल्लाह उसकी मगफिरत करेगा नहीं, क्यों आप लोगों ने कोई ठेका ले रखा है, अल्लाह तबारक व ताला से वादा कर रखा है। ऐसा नहीं कहना चाहिए कि अल्लाह तेरी मगफिरत ना करे या अल्लाह उसकी मगफिरत करेगा नहीं। अल्लाह जल्ल जलालहू व अमन वालो उसकी मगफिरत करेगा और तुम्हें इस कहने की वजह से तुम्हारी गिरफ्त हो जाएगी। बहरहाल हम लोग भी ऐसा करते हैं जैसा उस बुजुर्ग ने किया। जब उसको धुतकारा गया तो उसने कहा कि 99 खून तो मैंने किए हैं, हाँ एक सोमवार और सही, कम वक्त मैं तो तौबा करने के लिए आया था, मुझे कबूल करना चाहिए था, मुझे तो बताना चाहिए था, उसकी जगह पर मेरे साथ ऐसा सलूक किया, उसने मारा और उसको भी कत्ल कर दिया। कत्ल करने के बाद फिर उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने बहुत बुरा किया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन आम मतन हो जाता है, करते हैं लोग ऐसा। फिर उसके दिल में ख्याल आया कि यार जो कुछ भी है मुझे तौबा करनी ही है, तो मुझे किसी दूसरे के पास जाना चाहिए, किसी दूसरे आदमी के मुतल्लिक उसने पूछा, तो उसको बताया गया कि फलाने इलाके में एक आदमी रहता है और वो उसके पास चले जाओ, वो तुम्हें कोई रास्ता बताएगा, इसको तो सच्ची तौबा की तलब थी, इस वजह से 100 गुना करके 100 कत्ल करके तौबा के लिए वो उस जगह के ऊपर जा रहा है। अल्लाह जल्ल जलालहू व अमन वालों ने हर एक आदमी के लिए माँ के पेट में था उसी वक्त से 4 चीजें लिख रखी है, रिस्क और उम्र। जो उस वक्त लिखा गया है, इतने साल जिंदा रहेगा, इतने घंटे जिंदा रहेगा, इतने मिनट जिंदा रहेगा, हर एक आदमी उतने ही मिकदार जिंदा रहता है, फिर उसमें 1 मिनट की ज्यादती या 1 मिनट की कमी नहीं होती। अल्लाह का करना ऐसा था कि उसके मुताल्लिक भी लिख रखा था, मौत का वक्त तो उसका करीब आ गया, अभी उसने तौबा नहीं की, तौबा का इरादा करके कोशिश ही कर रहा है, चल ही रहा है, जा ही रहा है, मौत का वक्त करीब आ गया,
तो अब दोनों किस्म के फरिश्ते, गुनहगार और गुनाहों का, गुनहगारों की मौत को निकालने वाले, गुनहगारों की रूह को निकालने वाले फरिश्ते, वो भी आ रहे हैं। और चूंकि तौबा के इरादे से कुछ चल रहा था, इस वजह से तौबा करने, तौबा के नेक मुत्तकी और परहेजगार की रूह निकालने वाले फरिश्ते भी आ रहे हैं। मौलाना ने मुझे बताया था कि 25 पर ख़त्म कर देना, 26 हो गई, इंशाल्लाह आइंदा जुमा को इस किस्से को पूरा करेंगे। सच्ची तौबा करो और अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।